Yes. We were discussing about that why do we fall ill, right? Why do we fall ill? In which we discuss about the diseases, the different type of the diseases are here. Number one, that is the congenital. Okay, we had not discussed the term when we were revising congenital disease. Write down the definition of this disease: congenital disease. Write down congenital disease, congenital, congenital disease. What is the meaning of this congenital disease? That is the disease present since birth. Okay, what diseases are which are present since birth? The diseases which are present डिफेक्टिव डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो हो सकता है, ठीक है, इनहेरिटेंस हो सकता है. दीज आर ड्यू टू दी इनहेरिटेंस, ठीक है, डेवलपमेंट न हुई हो एम्ब्रियो में प्रॉपरली या ए डिफेक्टिव इनहेरिटेंस. ठीक है, तो और एंड डिफेक्टिव इनहेरिटेंस, मतलब हेरिडिटी जेनेटिक ट्रांसफर. ठीक है, दैट इज कॉल्ड द कंजेनिटल डिजीज. ठीक है, इनहेरिटेंस में हम कह सकते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, दैट इज द इनहेरिटेंस. कलर ब्लाइंडनेस, हीमोफीलिया, नंबर ऑफ द डिजीजेस आर देयर दैट इज ड्यू टू द प्रेजेंट सिंस बर्थ. यू कैन राइट डाउन कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है जी. इसके अलावा हमने की थी इंफेक्शियस डिजीजेस, दैट इज द डिजीजेस दैट इज ड्यू टू द ट्रांसमिशन. ऑन द बेसिस ऑफ द ट्रांसमिशन डिजीजेस आर अगेन ऑफ टू टाइप्स, इंफेक्शियस एंड नॉन इंफेक्शियस डिजीजेस. ऑन द बेसिस आज वी विल डिस्कस रिवाइज एंड बाय टुमारो वी विल डिस्कस अ क्वेश्चन आंसर फ्रॉम दिस टॉपिक. On the basis of transmission, these are diseases are of two types, infectious and non-infectious. On the basis of the transmission, diseases are of two types. Time period pe we discussed acute and chronic. On the basis of the transmission, these are of two types: infectious and non-infectious diseases. Infectious diseases jo hoti hai, these are like the, also called the communicable, hai na? These are also called communicable. That means spread from the infected person to the healthy person. Communicable. These are the communicable diseases. That is through the direct contact भी हो सकती हैं,
डायरेक्ट ट्रांसमिशन भी है, इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन भी है, ठीक है। दीज कम्स अंडर द कम्युनिकेबल डिजीजेस विच आर स्प्रेड फ्रॉम द इन्फेक्टेड पर्सन टू अ हेल्दी पर्सन, एंड व्हाट इज नॉन इन्फेक्शियस, दीज आर ऑल्सो कॉल्ड द नॉन कम्युनिकेबल, नॉन कम्युनिकेबल, दैट मीन दे विल नॉट स्प्रेड फ्रॉम द इन्फेक्टेड पर्सन टू अ हेल्दी पर्सन। ठीक है जी। अब ये जो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आती है, या इसमें दोनों आ जाती है, कम्युनिकेबल में दोनों आती है, डायरेक्ट ट्रांसमिशन भी होती है, इनडायरेक्ट भी होती है, ठीक है, थ्रू बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई, वर्म्स, ठीक है, इन सबसे जब होती है तो दैट इज द कम्युनिकेबल डिजीजेस। नॉन कम्युनिकेबल, दीज आर नॉट स्प्रेड फ्रॉम द इन्फेक्टेड पर्सन टू अ हेल्दी पर्सन। ठीक है जी, right? What are the other points that we can write down in the infectious and non-infectious? One by one, please. Yes, Tipiksha, one point. Ma'am, infectious diseases are those which need some vectors to transmit from one person to another. Non-infectious diseases do not want need vectors except hereditary transmission. We can say attack of pathogens. Okay. हाँ जी धैर्या, धैर्या। Ma'am, they require external agents and they do not require external. Ma'am, non-communicable में आएगा, they do not require external agents. और communicable में they require external agents. External agent, हाँ, and they require external agent. Okay. Yes, Lisa. Yes, Lisa. In communicable diseases, transmission is by contact with air, soil, water, and food. Mm-hmm. And in non-communicable, transmission is absent except hereditary diseases. Okay. Any other? Yes. Any other point, beta? Yes, Jia. Yes, Jia, beta. Infectious diseases occur due to external factors, and non-infectious diseases occur due to internal factors. Okay, right. Yes, Manya. Then, in communicable diseases, microbes are the immediate causes, and in non-communicable, immediate causes are non-infectious. Non-infectious. Okay. So that these already up. The difference between the infectious and non-infectious diseases we already discussed. ठीक है, I'm just revising it. अब infectious diseases जो हैं, the communicable diseases, these are spread with the help of the some of the infectious agent. मतलब they require some agents. As you are saying, इनको agents चाहिए. Now we will discuss what are the agents and the diseases like. इन्फेक्शियस, ठीक है, इन्फेक्शियस डिजीजेस में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इन्फेक्शियस एजेंट्स कौन कौन से। इन्फेक्शियस डिजीजेस में सबसे पहले इन्फेक्शियस एजेंट्स कौन कौन से, सबसे पहले हम पढ़ते हैं इन्फेक्शियस एजेंट में, दैट इज द बैक्टीरिया, ठीक है, दैट इज द मेन इन ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म यू ऑलरेडी डिस्कस, इन्फेक्शियस एजेंट नंबर वन बैक्टीरिया। Now, can you tell me what are the different diseases caused by the bacteria? What are the different diseases caused by bacteria? Bacteria होते क्या हैं? These are the microscopic unicellular हैं, ठीक है, prokaryotic organisms these are, ठीक है, very they reproduce very quickly. Bacteria grow very rapidly. ठीक है? Yes, Lisa. Yes, Lisa. Unmute yourself. नहीं पता? मैम, टेटनस इज वन ऑफ द बैक्टीरिया। ओके, बैक्टीरियल डिजीज। और कॉलेरा, टीबी, टाइफाइड। यस, कॉलेरा, टीबी, टाइफाइड, एंथ्रॉक्स। यस, टाइफाइड, एंथ्रॉक्स, टेटनस। मैम, मैंने आप
मैम मैंने ना पिक सेंड की है आपको, वो निमोनिया वाली, मैं आपको शो भी करूं अभी? नहीं, आई विल चेक इट आउट एंड आई विल टेल बेटे, ठीक है? ओके मैम जी. नाउ द नेक्स्ट वन, शो द अदर एजेंट दैट इज वायरस. वायरस से एज ऑल ऑफ यू नो वायरस जो होते हैं, यस जिया जानवी, यस बेटा, बेटा यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ. मैंने ऑप्शन दी हुई है बच्चे, यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ. बोलो बोलो मैम. चिकन पॉक्स, इन्फ्लुएंजा, कॉमन पोलियो, कॉमन कोल्ड. वायरस डिजीजेस होती क्या है, मतलब व्हाट आर द मेन वायरस, वायरस डिजीजेस क्या है, मतलब व्हाट इज वायरस डिजीजेस, हम इसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे? दे आर लिविंग और नॉन लिविंग? मैम नॉन लिविंग, बट व्हेन दे कम इन द ह्यूमन बॉडी दे बिकम एक्टिव. When they enter into the human body, they become active, ठीक है? And they cannot reproduce on their own. मतलब they cannot reproduce on their own. They use the, या ये कह सकते हो, they do not have their own metabolic pathway. इनका अपना कोई metabolic machinery नहीं होती. They do not have their own metabolic machinery. इनकी अपनी कोई machinery नहीं है. They utilize the metabolic machinery of the host cell and multiply. ठीक है जी? फिर उसके बाद है द कॉम, एज यू आर सेइंग द डिजीजेस, कॉमन कोल्ड, कॉमन कोल्ड, इन्फ्लुएंजा, फ्लू, चिकन पॉक्स, यू कैन से एड्स, ठीक है, एड्स. एंड प्लीज मेक श्योर व्हेन वी आर राइटिंग एड्स देन राइट डाउन द capital letter. If you will write on the small, that means you are talking about the teaching aids. Okay? Aids, when we are writing down, when we will write or indicate the disease, then the letters should be capital. Okay? What is the full form of AIDS? What is the full form of AIDS? Yes, Lisa, can you tell? Acquired immunodeficiency syndrome, ma'am. This is also that word is given in your NCERT book, the SARS disease. What is the full form of this disease? Jatin? The respiratory syndrome. Dobara bolo. Severe acute respiratory syndrome. This is the full form of the SARS. So, दोनों की full form आपको learn होनी चाहिए, AIDS as well as the SARS. Is this point clear? And all of you know that viruses, these are the non-living, but when they enter into the host body, they use the immunity jo hai, they use the all the machinery, all the you can say host body to multiply and grow. Theek hai ji? As the viruses, they do not have their own metabolic pathway or metabolic machinery. They uses the metabolic machinery of the host cell to multiply and grow rapidly. Third is a protozoa. Write down the third one. That is the excuse me, ma'am. Protozoa. Hanji. Protozoa are also. Hanji, excuse me. SARS किस टाइप की डिजीज है? रेस्पिरेटरी है ना, रेस्पिरेशन, रेस्पिरेटरी सिंड्रोम. थर्ड इज द प्रोटोजोआ. दीज आर ऑल्सो द माइक्रोस्कोपिक, ठीक है, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं. ये बहुत जल्दी ग्रो करते हैं. प्रोटोजोआ मल्टीप्लाई रैपिडली. ठीक है, वेरियस डिजीजेस जो इसके डिफरेंट डिफरेंट डिजीजेस है ऑलरेडी वी हैड डिस्कस्ड. मलेरिया इज कॉज्ड बाय द प्लाज्मोडियम, ठीक है,
ठीक है, मलेरिया जो होती है इसको तो प्लाज्मोडियम, ठीक है, काला आजर, लिशमानिया, स्लीपिंग सिकनेस, that is tetanophthalma automa, ठीक है, एनी अदर जो आपके माइंड में हो, काला अजर, लिशमानिया, स्लीपिंग सिकनेस, ट्रिपैनोसोमा, और एक और लिखो इसमें अमीबिक डिसेंट्री, राइट डाउन अमीबिक डिसेंट्री, राइट डाउन इसका स्पेलिंग लिखो, एंड अमीबा हिस्टोलिका, एंड अमीबा and amoeba histolytica, visible है, पहले visible हो रहे हैं, तो मैं दोबारा अच्छी तरह लिखूं, and amoeba histolytica, ये note कर लो, question आ सकता है, histo HISTOLYTICA, histolytica, amoebic dysentery, this is caused by an amoeba histolytica, ठीक है जी, then the fourth one, that is to the worms, ठीक है, through worms, ठीक है जी, ये मोस्टली जो बॉन्स है, मोस्टली जो हेलमिंथस एंड ऑल दैट, दीज आर प्रेजेंट मोस्टली इन द इंटेस्टाइन, ठीक है, दे कॉज दैट, आप कह सकते हो टीनिएसिस या टेप फॉर्म होते हैं, ठीक है, उसके बाद लिखो एस्केरियासिस, उसका नाम पूरा लिख लेना, एस्केरियासिस किससे होती है, एस्केरियासिस किससे होती है, एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड, फिर एलिफेंटियासिस लिख लो, एलिफेंटियासिस भी लिख लो, विचीरिया, राइट डाउन एलिफेंटियासिस, एलिफेंटियासिस, राइट डाउन वुचीरिया बेन क्रॉप्टी, डब्ल्यू यू एच, इसके स्पेलिंग प्लीज, क्योंकि स्पेलिंग की वजह से नंबर कटवाए थे, ई आर ई आर आई ए, ई आर ई आर आई ए, वुचीरिया या वुचीरिया बोल देते हैं, बेन क्रॉप्टी, बेन बेनक्रॉप्टी, दिस इज एलिफेंटियासिस, ठीक है, तीन नए नाम अभी आप लोगों ने प्रॉपर करे हैं, अमीबिक डिसेंट्री दैट इज एंटमीबा हिस्टोलिटिका, एस्कैरिसिस आपने करा हुआ था, एस्कैरिस ल्यूब्रिकॉइड लम्ब्रिकॉइड, एंड एलिफेंटियासिस विचीरिया बेनक्रॉप्टी, ठीक है, देन द लास्ट वन दैट इज द फंगाई, फंगाई से कौन सी होती है, ठीक है, ड्यू टू द फंगस दैट इज द स्किन इन्फेक्शन मेनली, ठीक है, दे कॉज यू कैन से कैंडिडियासिस, कई बच्चों ने पेपर में लिखा हुआ था, आई एम राइटिंग द न्यू नाम कैंडिडियासिस, सम ऑफ द स्टूडेंट हैड रिटन देयर नेम, लिख लिया,
candidiasis, candidiasis, ringworm, athlete foot, ringworm, athlete foot. Athlete's foot, ठीक है, athlete's foot, skin infection, ये सारी जो है this is due to the fungus. These are the different diseases by the different agents. Discussing the different agents. So why it is required? Why we need to categorize the infectious agent? क्यों जरूरत है? Why we are doing it? कि ये इससे हो रही है. ये protozoa disease है. This is bacteria. This is worm. This is fungus. Why? हाँ जी जी आप बोलो बेटे. Unmute yourself. And so that we can give proper treatment for a particular disease. हाँ, so that we can give. हम इसमें मतलब अगर हमें 2 or 3 marks का question आएगा, then how we will explain it? कि इट इज इम्पोर्टेंट क्यों है, बिकॉज ईच ग्रुप, जितने भी ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, एल्गी, फंगाई, प्रोटोजोआ, व्हाटएवर, ईच ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म हैव सम कॉमन ट्रेट, सबके अपने अपने ट्राइट्स हैं एंड सिमिलर केमिकल बायो पाथवे होते हैं, ठीक है, जिसमें हाँ जी मान्या बोलो बेटे, अनम्यूट करो मान्या. हाँ जी अनम्यूट करो मान्या बोलो. Because members of each one of the groups divided have many biological characteristics in common. हाँ आप कह सकते हो कि each is having the like each group is having its own biochemical pathway. As we are taking an example of the antibiotics, like these are the bacterial diseases are killed by the antibiotics, है ना? And जैसे हमने example करा हुआ है penicillin. ठीक है, वो इनहिबिट करता है फॉर्मेशन इन बैक्टीरिया, सेल वॉल फॉर्मेशन, जो उसके बाहर सेल वॉल है बैक्टीरिया के, पेनिसिलिन जो है दैट इनहिबिट्स द फॉर्मेशन ऑफ द सेल वॉल. ठीक है, ह्यूमन सेल्स आर नॉट हार्म, हमें क्यों नहीं होता, ह्यूमन सेल्स आर नॉट हार्म, ठीक है, बिकॉज दे डू नॉट हैव एनी सेल वॉल कवरिंग. क्लियर है ना, मतलब दीज वी कैन इजीली क्योर द डिजीज इफ वी नो द एग्जैक्टली बायोकेमिकल पाथवे ऑफ ईच ऑर्गेनिज्म.